वो बच्चा देखो क्या मजा ले रहा है वो बारिश का। बच्चा नाइट का है। Hey guys, what everybody and welcome back to my channel shubham vlogs. So guys, कल ही बारिश आके गई है, इसलिए मैंने ये कपड़ा का ढक के रखा था क्योंकि पूरा भीग गया तो पूरा मेरे को नया लगाना पड़ेगा, इसलिए अभी मैंने नेविगेशन का मोबाइल भी नहीं लगाया। गाइस अभी मैं लगभग 2 महीने के बाद व्लॉग बना रहा हूँ। ओके दोस्त लोग 2 महीने का लगभग। एक्चुअली मैं कॉलेज था, कॉलेज की एग्ज़ाम, उसके बाद मैं गांव गया था, वहीं पे लगभग आधा महीना था। उसके बाद रिजल्ट क्लास TY का लास्ट ईयर है अभी, इसलिए क्लास। सो अभी आज से फिर से टाइम मिल गया, इसलिए फिर से व्लॉगिंग चालू कर दी। दोपहर के अभी एग्जैक्ट 12 बज चुके हैं। फिलहाल तो अपने लोकेशन भांडुप में ही हूँ। अभी जाऊँगा कोला फिनिक्स मॉल में, वहाँ पे थोड़ा अपना काम है कर लेंगे, फिर से रिटर्न आएंगे। सोचा हूँ कि ईस्टर्न स्टेशन से जाऊँ, लेकिन अभी डिपेंड करता है। चलो देखेंगे LBS पे ट्रैफिक कितना है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपने बाइक को पानी पिलाएंगे, मतलब पेट्रोल। बाइक में शायद पानी गया है, पूरा आवाज कर रही है। गाइस अभी फिलहाल ही मैंने मेरा बाइक का 3rd सर्विसिंग करके आया। एक्चुअली मैं उस दिन वीडियो बनाने वाला था, लेकिन एक्चुअली मेरे को टाइम ही नहीं मिला। मतलब बोलने जाऊंगा ना तो क्या एक्चुअली हो गया, बीच में थोड़ा एक्सीडेंट भी हो रहा था, फेयरिंग ब्रेक गई थी, इसलिए मेरे को खर्चा भी ज़्यादा आ गया। ब्रेक पैड सब चेंज करना पड़ा। अरे यार ये रॉन्ग वे से क्यों जाते हैं? यहाँ पे 2 मिनट रुका था क्योंकि मैंने ये निकाल दिया। सब लोग ऐसे देख रहे थे कुछ क्या मैंने लगाया है इसको, इसलिए मैंने वो निकाल दिया। कवर लगाया था, वो प्लास्टिक का लगाया था कि रात को कोई मेरे को ऑप्शन नहीं था कि क्या लगाऊं। अभी यहाँ से पूरा LBS से ट्रैफिक मिलेगा, तभी भी अभी सोच रहा हूँ ईस्टर्न वेस्टर्न से जाऊँ। क्या करूँ समझ नहीं आ रहा है। कैमरा होने के बाद पब्लिक ऐसे देखते हैं कि क्या बताओ। वाह, सिग्नल कौन सा और जा कौन रहा है। तो गाइस फाइनली ट्रैफिक छूट गया। अब तो 4 मिनट के बाद इतना बड़ा सिग्नल है ना, क्योंकि मेट्रो का काम चालू है
जो पुलिस लोग रहते हैं वही तो अपना सिग्नल हैंडल करते हैं। आप देख ही सकते हैं कितना ट्रैफिक है, और देख के अभी सोच रहा है कि रेलवे से ही जाऊँ, ट्रैफिक पीछे तक ही रहता है। पूरी धूल आँख में जा रही है। अरे यार ये देखो, कहाँ बोलने का, रॉन्ग वे से आ रहे। चेकआउट अपन हम अभी घाट को बढ़ा चुके हैं। ये आरसीटी मॉल राइट साइड में है, अपन को आरसीटी नहीं फिनिक्स मॉल जाने का है। तो गाइस पूरा मैं थक गया क्योंकि मैंने वीडियो बंद किया। ये देखो ऐसे आधे वीडियो बंद किया क्योंकि पूरा जाम था और मैं ऐसा व्लॉगिंग करते हुए आता रहता तो शायद इतने जल्दी नहीं पहुंचता। तो मैंने वीडियो बंद किया और आ गया। तो क्या क्या नाम लिखते हैं, ढाकले मालक। सो गए फाइनली अपन अभी आ चुके हैं फिनिक्स मॉल जो कुर्ला में है। अभी मैं वहाँ पार्किंग में ही गाड़ी लगाऊंगा। ये देखिए और एक महापट्टी, गाड़ी रोक के दरवाजा खोलते हैं। जाते वक्त मैं ईस्टर्न वेस्टर्न से ही जाऊँगा। अभी यहाँ से आगे जाके अपन को यूटर्न मारना पड़ेगा। मैं पहले भी यहाँ पे आ चुका इसलिए मेरे को मालूम है। आगे से यूटर्न मार के 3 नंबर गेट से इंटर बाइक को। चलो भाई इंतजार कर दे। भाई का इधर का एंट्री बहुत डेंजर है, पूरा यू टर्न मारना पड़ता है।
सामने से कोई पैदल आता रहेगा तो सीधा जाके लेके ही जाऊंगा शायद मैं या मैं कोई भी। शायद 20 या 30 रुपया कुछ तो है पार्किंग चार्जेस। 30 देखो मंडे टू संडे। अरे यार बारिश भी आ रही है। ईस्टर्न वेस्टर्न से गया तो फास्ट जाऊंगा, लेकिन ठीक चलो जाएंगे ईस्टर्न वेस्टर्न से। तो गाइस फाइनली अभी ये अपन शायद घाटकोपर, हाँ घाटकोपर पे है। वहाँ पे पूरा ट्रैफिक जाम था, इसलिए मैंने बंद किया था। यहाँ पे अभी थोड़ा रिलैक्स लग रहा है क्योंकि थोड़ा रास्ता खाली है। हाँ बारिश तो हो चुकी है। आराम से ही जाना पड़ेगा भाई। अरे यार थोड़ा बारिश नहीं गिरी और ये इधर जाम भी होना चालू हो गए। देखो सामने देखो गाइस। अरे यार ये बारिश चालू ना हो गई तब तक कोई पानी जमना चालू भी हो गया। क्या बोल सकते हैं अभी। वो बच्चा देखो क्या मजा ले रहा है वो बारिश का। बच्चा नाइस गया। ये बारिश गिर रही है, सामने का पानी उठा है, ये समझ ही नहीं आ रहा है। मजा तो बहुत आ रहा है। अरे रे बाप रे। लगता है मेरे को लगता है कि अभी ये हाल है। थोड़े और दो दिन बाद बारिश होने के बाद पूरा जाम ही हो जाएगा ईस्टर्न वेस्टर्न हाईवे। एक ही रुको यहाँ पे कुछ तो है शायद से। ज़्यादा स्पीड से भगाया तो स्लिप हो जाऊंगा, इसका भी डर है। इसलिए ज़्यादा नहीं, 50-60 70 मैक्सिमम 70 के ऊपर नहीं जा रहा हूँ।
ट्राई कर रहा हूँ कि 70 के ऊपर ना आ जाऊँ। नसीब में LBS से नहीं गया गाइस, LBS से गया था मैं, सच बताऊँ पूरी वाट लग जाती है यार। चलो भाई फिर गांधी नगर तो आ गया, यहाँ से अभी लेफ्ट मारने का है अपन को। ये सच में हाँ बराबर एग्जैक्ट है। लेफ्ट साइड में खड़े ही है। सो गाइस फाइनली हम लोग अभी पहुंच गए हैं। तो अभी और मैं कैमरा को फिनिश कर दूंगा, मैं अभी बंद करता हूँ। आई होप आपने एंजॉय किया रहेगा। सो बाय।